Baby, so go. Got that I need. Baby, so go. Got that I need. Hello guys, welcome back to my channel. I am Muskan and I hope you all are safe and doing great. So if you're watching my video for the first time, please take a moment to subscribe my channel and don't forget to hit the bell icon for my videos prior notification. आप एतिहाद एयरवेज के करियर पे जाते हो, वहाँ पे जाते ही सबसे पहले आपको यहाँ पे शो होगा दैट केटरिंग क्लीनिंग असिस्टेंट की जॉब, वहाँ पर एक ही जॉब शो हो रही है एंड लोकेशन इज़ अबू धाबी एंड कैबिन क्रू की नहीं हो रही है, बट इट्स ओके, नो नीड टू वरी, एज यू कैन चेक ऑन माई स्क्रीन कि ऑलरेडी कैबिन क्रू का जो वहाँ का एक है कि हायरिंग कर रही है या करने वाली है, सो उसकी नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुकी है, बट उससे पहले आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा। एंड अब आपको अप्लाई कैसे करना है, सिंपली आपको यहाँ पर जो कैबिन क्रू असेसमेंट डेज दिया है इसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर जब आप देख सकते हैं मोर अबाउट कैबिन क्रू एट एतिहाद पे आपको क्लिक करना है। वहाँ पे जाने के बाद अबाउट एतिहाद पे क्लिक करते हो तो वहाँ पे आपको कैबिन क्रू की सारी रिक्वायरमेंट्स आ गई हैं। आपको एक बार पढ़ लेना है इसको कि अगर आप मे भी एक बार चाहते हो तो एक बार आप इसको पढ़ सकते हो। एंड नीचे ज्वाइन नाउ का एक ऑप्शन है, तो आपको सिंपली ज्वाइन नाउ टच करना है। तो इसके लिए आपको अपना इंटरेस्ट दिखाना है एंड ये आपका जो आप रिज्यूमे इसमें एंटर करते हो ये डायरेक्ट एतिहाद एयरवेज की करियर जो उनके पास मेल आईडी है उधर जाएगा। सो इसमें आपको सिंपली अपना प्राइमरी ईमेल विच इज़ जो भी आपका नॉर्मल ईमेल आईडी होगा वो आपको इसमें मेंशन करना है। एंड देन आपका फर्स्ट नेम, लास्ट में नेम, फिर करेंट कंट्री ऑफ रेजिडेंस, इसमें भी यहाँ पे इंडिया का भी ऑप्शन है। आपको आपका कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, CV आपको इसमें अपलोड करनी है एंड विच एरिया इन द बिजनेस यू आर इंटरेस्टेड इन, तो यहाँ पे बहुत सारे हैं, तो आपको कैबिन क्रू पे सिंपली क्लिक करना है। एंड नीचे आपको दोनों जो चीज़ें दे रखी हैं इस पर एग्री करके इसको सिंपली सबमिट कर देना है। आप जब इस पर सबमिट करते हो कि आपका जो एप्लीकेशन है, जो आपका CV है, वो डायरेक्ट एतिहाद एयरवेज के पास चला जाता है एंड दे विल चेक इट एंड जैसा भी होगा वो आपको उसके रिगार्डिंग मेल कर देंगे। सो दिस इज़ हाउ यू आर सपोज टू अप्लाई फॉर दिस एतिहाद एयरवेज कैबिन क्रू जॉब। सो अगर अभी तक आपने नहीं किया है, बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे कि वहाँ पे अप्लाई करने का नहीं आ रहा है, तो आप सिंपली जब जाओगे ना वहाँ पे आप जैसे ही मोर अबाउट कैबिन क्रू करते हो नीचे ही आप देख लें यहाँ पे इज़ दैट रोल राइट फॉर मी, एंड देन उसके बाद एतिहाद एयरवेज की कैबिन क्रू की सारी रिक्वायरमेंट दी हुई है। थिंक यू हैव व्हाट इट टेक्स। तो उसके बाद enhance your job application process by joining our talent community. Our recruiters search the talent community daily to match open position with members profile. If you are a match, you will hear from us. We look forward to staying connected with you. So इन्होंने यहाँ पे सिंपली अब लिखा भी है कि आपको अगर लगता है कि आप के अंदर ये सारी क्वालिटीज़ हैं, सो आपको हमारे जो भी है इसके लिए अप्लाई करना है एंड इफ़ यू गेट शॉर्ट लिस्टेड तो दे विल कनेक्ट विद यू। एंड यहाँ नीचे आप जैसा कि देख सकते हो असेसमेंट डे ड्रेस कोड, सो आपको यहाँ पे ड्रेस कोड भी दिया गया है। उसके बाद जब यहाँ पे असेसमेंट डे ड्रेस कोड के नीचे यहाँ पे कुछ स्टेप्स भी दिए गए हैं, आप ये पढ़ सकते हो एक बार वहाँ जाके। सो आपको इसी तरह यहाँ पे सिंपली ज्वाइन नाउ पे क्लिक करके अपना CV अपलोड करना है। पे मैंने ऑलरेडी पिक्चर्स दे दिया है दैट दे आर हायरिंग, और ये भी हो सकता है कि अभी इस तरीके से ये लोग एप्लीकेशन जितने भी लोग अप्लाई कर रहे हैं इसके थ्रू एप्लीकेशन ले रहे हैं एंड लेटर ऑन ये लोग एक अलग से लिंक निकालें या जो भी करें, अनाउंस फिर से करेंगे या जैसा भी है। बट अभी के लिए यही इन्फॉर्मेशन है कि आपको जहाँ भी यहाँ इस तरीके से अप्लाई करना है। सो गाइज़, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके अपना CV बनाओ और जाके वहाँ पे अप्लाई करो। एंड सबसे पहले आपको अपना प्रोफाइल भी बनाना पड़ेगा अगर आप अप्लाई कर रहे हो। सो उसके लिए जो हर एयरलाइन के लिए आपको अपना एक प्रोफाइल बनाना पड़ता है। सो जब आप इस लिंक को खोलोगे ना तो खुद वो आपका प्रोफाइल भी मांगेंगे। सो एट दैट टाइम यू कैन क्रिएट योर अकाउंट और वी कैन से क्रिएट योर प्रोफाइल। So this is how you are supposed to apply for the Etihad Cabin Crew Airways job. So guys, go and apply for this job. This is all for today. अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, मैं आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगी। अदरवाइज यू कैन message me on my Instagram, handle is given over there, and do follow me on my Instagram. This is all for today. Bye and take care.